हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का हमारे एक नए वीडियो में। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में 2D शेप को ड्राइंग करेंगे और इन सभी रंगों से कलर करेंगे। ये सब हैं बच्चों हमारे कलर। चलिए प्यारे बच्चों, सबसे पहले इन सभी कलर के नाम जान लीजिए। ये है ग्रीन कलर, ये है ग्रीन कलर, ये है येलो कलर, येलो कलर, ये है ब्लैक कलर, ब्लैक कलर, ये है रेड कलर, रेड कलर, ये है ब्लू कलर, ब्लू कलर, ये है पिंक कलर, पिंक कलर। प्यारे बच्चों, सबसे पहले 2D शेप को ड्राइंग करते हैं और इनके नाम जानते हैं। पहला हमारा है डायमंड। ये हमारा डायमंड, डायमंड। ये क्या है बच्चों? इस शेप का नाम बताइए। अगर आपको इस शेप का नाम नहीं पता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके विजिट करके जाइए, मेरे चैनल पे है। ये है हमारा क्रॉस, क्रॉस, क्रॉस। आर, ये है हमारा स्माइल इमोजी। ये है फाई। क्या है बच्चों? ये है फाई। प्यारे बच्चों, चलो कलर करते हैं और फिर कलर के नाम भी जानते हैं। ये है ग्रीन कलर, ये है ग्रीन कलर, ग्रीन कलर, ये है हमारा ग्रीन कलर, ये है ग्रीन कलर, येलो कलर, येलो कलर, ये है हमारा येलो कलर, येलो, ब्लैक कलर, ब्लैक कलर। क्या है प्यारे बच्चों? ब्लैक कलर। ये है ब्लैक कलर, ये है रेड कलर। क्या है प्यारे बच्चों? ये है हमारा रेड कलर, रेड कलर। हार्ट। ये है रेड कलर, हार्ट। ये है ब्लू कलर, ब्लू कलर, स्माइल इमोजी। ये है हमारा ब्लू कलर, ब्लू कलर, स्माइल इमोजी, ब्लू कलर। ये पिंक कलर, पिंक कलर। फाई। क्या है प्यारे बच्चों? ये है फाई।
वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में प्यारे बच्चों, तब तक के लिए बाय बाय।